अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको डबल इम्पेलर वाटर पंप के इन दोनों इम्पेलर्स को किस तरतीब से लगाना है और फिर इन्हें किस तरह सही तरीके से फ़िट करना है, ये मुकम्मल तरीका दिखाऊंगा। अगर आप कोई पंप रिपेयर करते हैं तो इसके इम्पेलर को सही जगह तरतीब से नहीं लगाएंगे तो पानी का प्रेशर कम होगा और पंप अच्छी कारकर्दगी नहीं दिखाएगा। इससे पहले मैं इसी तरह के पंप की सील और बैरिंग फिट करने की वीडियो आपके साथ शेयर कर चुका हूं। इसलिए आज हम फोकस करेंगे सील की सही फिटिंग और इम्पेलर को इनकी असल जगह पर कैसे फ़िट किया जाता है। तो वीडियो को ध्यान से देखें ताकि आप ये काम खुद भी बआसानी कर सकें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक भी कर दें। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, अक्सर वाटर पंप में ये इम्पेलर जो सादे होते हैं और इनमें कोई फ़र्क नहीं होता, लेकिन बाज़ में ये फ़र्क होते हैं। जैसे कि आपको ये दिखा रहा हूँ, इसका जो बुश है इसमें ये देखें कट लगा हुआ है, और दूसरा देखें तो इसमें थोड़ा सा बड़ा कट लगा हुआ है, जो कि बुश थोड़ा सा अंदर है और प्लास्टिक थोड़ी सी बाहर है। अब ये देखें, ये साइडों पे ये घिसा हुआ है, ये इस वजह से कि ये इसे गलत जगह फ़िट कर दिया गया था। और अगर बात करें सील की फ़िटिंग की, तो इसे हमेशा स्मद लगा कर ही इसे लगाना चाहिए ताकि पानी की लीकेज का कोई सवाल पैदा ना हो। अब मैं पहले आपको इम्पेलर का जो केसिंग है इसकी बता दूं कि इसको किस तरह फ़िट करना है। तो बाद में मैं आपको ये भी बताता हूं कि कौन सा इम्पेलर कहाँ फ़िट करना है। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर ये केसिंग, इसकी इस साइड पे वाली जो है कट लगे हुए हैं, ये साइड हम बिठाएँगे और इसको अच्छी तरह हर तरफ से बिठाना है ताकि ये कट वगैरह जो हैं ये इसकी कॉलर के अंदर बैठ जाएं, ताकि कोई लूजिंग ना रहे। ये आपने थोड़ा सा घुमा कर भी इधर उधर करके इसको देख लेना है। कुछ तो आराम से बैठ जाते हैं, कुछ में थोड़ा सा हमने ज़रब लगानी पड़ती है थोड़ी की मदद से, तो फिर ये बैठते हैं। जैसा कि ये हर तरफ से बैठ गए हुए हैं। अब इसके ऊपर दूसरा इम्पेलर लगाने से पहले ये गोट प्लास्टिक की होती है, ये इसमें लाजमी लगानी है। जब ये लगानी है तो आप देखें ये इतनी ऊपर हो, ठीक है, एक सूतर या उससे थोड़ा सा कम ये ऊपर होनी चाहिए। उसके बाद दूसरा इम्पेलर पर फिट कर देना है। और दोस्तों इसका ये रिंग जॉइंट जो है ये नया लाजमी लगाना है आपने जब भी आप वाटर पंप को ओपन करें, ताकि कोई बॉडी में से लीकेज ना हो। और इसकी बॉडी में से ये हमने ये बेस हमने निकाल लेनी है। ये निकाल के ये ढक्कन इसके ऊपर दे देना है, इम्पेलर के ऊपर ये केसिंग के ऊपर अच्छी तरह बिठा कर चारों तरफ से बंद कर लेना है। और फिर इसके ऊपर हमने ये सील लगानी है। इसके ऊपर भी एक सील लगी होती है जो मैं उसके अंदर में से निकाल लूँगा। ये जो हमारा केसिंग है ये देखें, ये निकाल के ये इसके ऊपर लगा देनी है। अगर आप इस तरह फ़िट करेंगे तो ज़बरदस्त फ़िट होगा, कोई लूजिंग वगैरह नहीं होगी। अब इसके ऊपर हमने ये हेड फिट करना है और आपको ये भी मैं बताता हूँ कि ये इम्पेलर कौन से किस जगह पे लगना है, जो कि बहुत ज़रूरी होता है। अगर वो आगे पीछे लग जाए तो वाटर पंप मसला करता है, सही से प्रेशर पानी का नहीं होता। इसी तरह हम ये इसका हेड ऊपर से बंद कर लेंगे वापस। इसी तरह बोल्ट जो है नॉर्मल टाइट करने हैं, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना ताकि इसकी जो कॉलर है ये ना टूट जाए। जैसे कि आप देखते हैं ये इम्पेलर, इसके अंदर बुश के अंदर कट लगा हुआ है, ये पहले हमने लगाना है, ठीक है, जिसके बुश के अंदर कट लगा हो। और इसके बाद जो इसके ऊपर लगना है इम्पेलर वो दूसरा होगा, ये वाला जिसकी बुश अंदर है, थोड़ा सा प्लास्टिक बाहर है, ये इधर फिट होगा। दोस्तों यकीनन ये वीडियो आपको बहुत मदद देगी वाटर पंप की रिपेयरिंग में, तो हमेशा मेरी वीडियो को देखते रहा करें। फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।